गोट फार्मिंग के लिए जो परफेक्ट जगह है उसमें हवा पानी का प्रॉपर क्रॉसिंग होनी चाहिए, धूप भी वहाँ पर प्रॉपर आनी चाहिए। धूप फार्म पर आने से बहुत सारे मसले मसाइल ख़त्म हो जाते हैं, जरासीम का सफाया हो जाता है और जानवर भी तंदुरुस्त रहता है। बाज़ औक़ात गर्मियों में जानवर को धूप में बैठने का दिल करता है, जानवर खुला और आराम सुकून से जाके बैठ जाता है। शेड प्रॉपर एक साइड पर डाला हो, इसके अलावा वहाँ पर थोड़ी सी खुली जगह भी हो जहाँ पर हवा की क्रॉसिंग भी हो और आपकी शेड में धूप भी आती हो और आपके लिए कमरा भी होना चाहिए। ये परफेक्ट जगह होती है गोट फार्मिंग के लिए। किसी भाई के पास ऐसी जगह है तो लाजमी गोट फार्मिंग करें, ये बेस्ट जगह गोट